एक हुस्न बेमिसाल की तमसील के लिए, एक हुस्न बेमिसाल की तमसील के लिए परछाइयों पर रंग गिराता रहा हूँ मैं। क्या मिल गया ज़मीर हुनर बेच कर मुझे, क्या मिल गया ज़मीर हुनर बेच कर मुझे, बस इतना ही कि काम चलाता रहा हूँ मैं। शायद मुझे किसी से मोहब्बत नहीं हुई, शायद मुझे किसी से मोहब्बत नहीं हुई, पर यकीन सबको दिलाता रहा हूँ। नमस्कार, आप सभी का स्वागत है साहित्य जंक्शन पर। आज हम पेश करने जा रहे हैं एक ऐसे शायर की नज्म जो इस समय के सबसे लोकप्रिय शायर हैं। बेहद तहजीब से बोली जाने वाली व बड़ी तरतीबी से लिखी जाने वाली भाषा उर्दू में तय नियमों को तोड़ते हुए बड़ी बेपरवाही और बेतरतीबी से अपनी भावनाओं को कागज पर उतारने वाले एक शायर। अब तक तो आप समझ ही गए होंगे हम किसकी बात कर रहे हैं। जी हाँ, जॉन एलिया। मैं जो हूँ जॉन एलिया हूँ जनाब, मैं जो हूँ जॉन एलिया हूँ जनाब, इस बात का बेहद लिहाज कीजिएगा। जॉन एलिया को यदि एक शब्द में परिभाषित करना हो तो मैं उन्हें कहूँगी एक बेचैन शायर। जॉन एलिया को पढ़ते हुए अक्सर हम उस बेचैनी से रूबरू होते हैं जो हम सब में कहीं ना कहीं दबी हुई है, पर हम नाकामयाब रहे हैं उसे जाहिर कर पाने में। जॉन एलिया बड़े बेचैन शायर हैं, बड़े परेशान शायर हैं, पर इतने अजीब शायर हैं कि उन्हें अपनी इस बेचैनी, इस परेशानी से आराम पाने में भी डर लगता है। जॉन एलिया एक जगह कहते हैं कि चारा साजों की चारा साजी से, चारा साजों की चारा साजी से दर्द बदनाम तो नहीं होगा। हाँ, मुझे दवा दे दो मगर इतना बतला दो, मुझे आराम तो नहीं होगा। जॉन एलिया को पढ़ते हुए अक्सर हमें वो सोफिस्टिकेशन नहीं मिलता जिसके लिए उर्दू भाषा जानी जाती है, पर हमें मिलता है दिखावे से कोसों दूर एक अपरिष्कृत जीवन परिचय। जॉन एलिया को उर्दू, संस्कृत, हिब्रू, पर्शियन, इंग्लिश जैसी ढेरों भाषाओं का अच्छा ज्ञान था। उनकी काफ़ी अच्छी पकड़ थी इन भाषाओं में, पर इस सब के बावजूद वो नहीं चाहते कि उन्हें बड़ा ज्ञानी समझा जाए। वो बिलीव करते थे निहिलिज्म में, शून्यवाद में। जॉन एलिया बात करना चाहते हैं ज़मीनी स्तर पर, भावनाओं की बात करना चाहते हैं, वो बेचैनी की बात करना चाहते हैं, परेशानी की बात करना चाहते हैं। वो इनसे मुंह नहीं मोड़ना चाहते या उनको नकारना नहीं चाहते। जो हम फील कर रहे हैं उसे एक्सेप्ट करने में कैसी बुराई है। तो आइए सुनते हैं जॉन एलिया की एक नज्म, सज़ा। हर बार मेरे सामने आती रही हो तुम, हर बार तुमसे मिलके बिछड़ता रहा हूँ मैं। हर बार मेरे सामने आती रही हो तुम, हर बार तुमसे मिलके बिछड़ता रहा हूँ मैं। तुम कौन हो ये खुद भी नहीं जानती हो तुम, मैं कौन हूँ ये खुद भी नहीं जानता हूँ मैं। हर बार मेरे सामने आती रही हो तुम, हर बार तुमसे मिलके बिछड़ता रहा हूँ मैं। तुम कौन हो ये खुद भी नहीं जानती हो तुम, मैं कौन हूँ ये खुद भी नहीं जानता हूँ मैं। तुम मुझको जान कर ही पड़ी हो अजाब में, तुम मुझको जान कर ही पड़ी हो अजाब में, और इस तरह खुद अपनी सज़ा बन गया हूँ। तुम जिस ज़मीं पर हो, तुम जिस ज़मीं पर हो, मैं उसका खुदा नहीं। तुम जिस ज़मीं पर हो, मैं उसका खुदा नहीं, बस सर बसर अज़ियत व आज़ार ही रहो। बेजार हो गई हो बहुत ज़िंदगी से तुम, बेजार हो गई हो बहुत ज़िंदगी से तुम, जब बस में कुछ नहीं तो बेजार ही रहो। तुमको यहाँ के सायों पर तब से क्या गरज, तुमको यहाँ के सायों पर तब से क्या गरज, तुम अपने हक में बीच की दीवार ही रहो। मैं इब्तिदाए इश्क से बेमहर ही रहा, मैं इब्तिदाए इश्क से बेमहर ही रहा,
तुम इंतहाए इश्क का मियार ही रहो। मैं इब्तिदाए इश्क से बेमहर ही रहा, तुम इंतहाए इश्क का मियार ही रहो। तुम खून थूकती हो ये सुनकर खुशी हुई, तुम खून थूकती हो ये सुनकर खुशी हुई। इस रंग इस अदा में भी पुरकार ही रहो। मैंने ये कब कहा था मोहब्बत में है नजात, मैंने ये कब कहा था मोहब्बत में है नजात। मैंने ये कब कहा था वफादार ही रहो। अपनी मताए नाज लुटा कर मेरे लिए, अपनी मताए नाज लुटा कर मेरे लिए। बाजार इल्तिफात में नादार ही रहो। जब मैं तुम्हें नशाते मोहब्बत न दे सका, जब मैं तुम्हें नशाते मोहब्बत न दे सका। गम में कभी सुकून रिफाकत न दे सका। जब मेरे सब चरागे तमन्ना हवा के हैं, जब मेरे सारे ख्वाब किसी बेवफा के हैं। जब मैं तुम्हें नशाते मोहब्बत न दे सका, गम में कभी सुकून रिफाकत न दे सका। जब मेरे सब चरागे तमन्ना हवा के हैं, जब मेरे सारे ख्वाब किसी बेवफा के हैं। फिर मुझको चाहने का तुम्हें कोई हक नहीं, फिर मुझको चाहने का तुम्हें कोई हक नहीं। तन्हा कराहने का तुम्हें कोई हक नहीं। हर बार मेरे सामने आती रही हो तुम, हर बार तुमसे मिलके बिछड़ता रहा हूँ मैं। तुम कौन हो ये खुद भी नहीं जानती हो तुम, मैं कौन हूँ ये खुद भी नहीं जानता हूँ। तुम मुझको जान कर ही पड़ी हो अजाब में, तुम मुझको जान कर ही पड़ी हो अजाब में। और इस तरह खुद अपनी सज़ा बन गया हूँ।